अस्सलाम वालेकुम दोस्तों मैं हूं आपका जाना पहचाना AR डेंटर। दोस्तों ये आल्टो देख सकते हैं आप, कितनी साफ़ सुथरी और अच्छी गाड़ी लग रही है। लेकिन जब ये आई थी ये ऐसी कंडीशन नहीं थी। हम आपको पूरी वीडियो में दिखाएंगे कि ये कैसे आई थी और कैसे हमने इसे रिस्टोर किया है। ये देख सकते हैं मॉडिफाई भी किया है, इसकी ग्रिल वगैरह भी चेंज की है मॉडिफिकेशन करके, और इसकी क्या कंडीशन थी, किस तरीके से आई थी और कैसे हमने काम स्टार्ट किया, कितनी गली हुई थी, ये सब हम आपको वीडियो में दिखाएंगे। तो कंडीशन आपके सामने है, ये देख सकते हैं फुटपैरियाँ गली हुई हैं, दरवाज़े गले हुए हैं, फ़र्श गले हुए थे और जितनी भी चीज़ें इसकी गली हुई थी हमने सब रिस्टोर की हैं। सबसे पहले मैं उमर भाई का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि उमर भाई काफ़ी दूर से हमारे पास गाड़ी लेकर आए हैं। उन्होंने YouTube पर हमारी वीडियो देखी थी और उनको काम बहुत पसंद आया। उन्होंने हमसे रब्ता किया, हमें गाड़ी चेक करवाई। और उमर भाई माशाल्लाह एक जवान हैं फ़ौज के और वो नेवी से रिलेटेड हैं, तो उनको हमारा काम बहुत पसंद हुआ। और मैं चाहूँगा कि हम उनकी राय के मुताबिक, इनके म्यार के मुताबिक और उनके शौक़ के मुताबिक उनके सारे शौक़ पूरे करें। और अल्हम्दुलिल्लाह हमने पूरी भरपूर कोशिश की है। उनको गाड़ी मॉडिफाई भी करके दी है, पूरी रिस्टोर भी करके दी है, फ़र्श में पीस वगैरह लगा कर डामर भी लगा के दी है। फ़र्श गले हुए थे उसकी कटिंग करके नए फ़र्श पीस भी लगाए हैं और बहुत सारे ऐसे एक्स्ट्रा काम किए हैं जो आजकल लोगों को पता ही नहीं है। तो जी दोस्तों, ये फ़र्श वगैरह में डामर लगती है और इससे पायदारी आ जाती है। गुलाइयों में डामर लगती है, फ़र्श के नीचे डामर लगती है और इसमें हमने पूरी गाड़ी में डामर लगाकर पीसिंग वगैरह करके इसको कलर किया है। कलर किस तरीके से करते हैं और इसमें बेस वगैरह किस तरीके से बनती है, डामर किस तरीके से लगती है, ये पूरी वीडियो में आप देखना, वीडियो स्किप नहीं करना। और जो मेरे चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक कर दें और कमेंट्स में मुझे ज़रूर बताएं कि हमारा काम कैसा लगा। ये हमने इसकी छत में बहुत ज़्यादा पॉलीगेट थी, जिसकी वजह से छत बार बार पॉलीगेट क्रैक हो जाती थी, क्योंकि अक्सर बिल्लियाँ वगैरह और कुत्ते वगैरह छत पर चढ़ते हैं तो छत स्क्रैचेज आ जाते हैं और पॉलीगेट वगैरह ब्रेक हो जाती है। तो इस वजह से हमने ये सारी छत की डेंटिंग की है और इसकी पूरी पॉलीगेट निकाली है ताकि इसकी फटन वगैरह दोबारा ना हो। गाड़ी को कल्टी करके किस तरीके से इसके पीस लगाए हैं वो भी हम आपको दिखाएंगे, किस तरीके से हमने इसकी पूरी गाड़ी डेंटिंग की है। और अंदर प्लास्टिक में हमने डैशबोर्ड पर प्लास्टिक की पापड़ियाँ जितनी भी होती हैं सबको हमने कलर किया है, वो भी हम आपको दिखाएंगे। किस तरीके से गाड़ी को मॉडिफिकेशन किया है वो भी दिखाएंगे। तो आप वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना, वीडियो को देखते रहना। इजाज़त चाहता हूँ, अल्लाह ने के बाद।